हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल क्लिक ब्लॉग के अंदर। तो फ्रेंड्स, अपने पास ये आहूजा की 400 वाट की मशीन आई है, जिसके अंदर ये बहुत तो रही है, आप सुन सकते हैं सॉन्ग, मतलब ये बहुत तो रही है, लेकिन इसके अंदर क्या है, आवाज़ हटके हटके आ रही है। कई बार छोड़ रही है, कई बार चल रही है, कई बार छोड़ रही है, कई बार चल रही है। मतलब ये फर्क तो कर रही है, लेकिन प्रॉपर नहीं कर रही। जैसे हम उसके ऊपर छोड़ रही है या टोल वगैरह कोई स्पीकर लगाते हैं तो आवाज़ ऐसे मान लीजिए फटी आ रही है या छोड़ के आ रही है। फ्रेंड्स, इसके अंदर ये प्रॉब्लम क्या है, आज हम वो डिस्कशन करने वाले हैं कि मतलब ये प्रॉब्लम आती किस तरह है। तो आप देख सकते हैं ये जोन बोर्ड वगैरह है, ये ट्रांजिस्टर वगैरह सब ओके है, वोल्टेज वगैरह भी हमने देखे थे ओके, लेकिन फिर ये अपनी आवाज़ ये फटी आ रही है। तो आप देख सकते हैं, ये सुन सकते हैं पीछे बैकग्राउंड के अंदर जो नो कॉपीराइट सॉन्ग बज रहा है एनएसडी का, तो उसके अंदर ये आवाज़ छोड़ के आ रही है, स्टेप बाई स्टेप वापस छोड़ रही है, कभी हो रही है। तो हम उसका आज ये सॉल्यूशन करने वाले हैं, मतलब ये प्रॉब्लम आती किस वजह से। तो फ्रेंड्स, इसके अंदर आप देख सकते हैं, हम आपको ये वोल्टेज दिखा रहे हैं। तो आप ये देखिए मीटर के अंदर वोल्टेज वगैरह, तो आप ये देख सकते हैं जो अपने ये ट्रांजिस्टर लगा हुआ है 37 की होता है, इसकी बेस की खूंटी के ऊपर वोल्टेज कुछ 0.11 है, लेकिन कम से कम हमको 0.50 चाहिए, तभी ये आवाज़ अपने क्लियर आएगी। तो आप देख सकते हैं ये कट के आ रही है आधा वोल्ट। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये प्रीसेट लगा हुआ है 200 ओम का। इसकी एक साइड की खूंटी के ऊपर आप देख सकते हैं 18 वोल्ट आ रहे हैं, और ये दूसरी वाली खूंटी के ऊपर ये कुछ नहीं आ रहा, तो मतलब अपने ये प्रीसेट मिस्टेक है ये। हाँ, तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं दूसरी खूंटी पे ऊपर बिल्कुल ही वोल्ट नहीं आ रहे हैं, कट के आ रहे हैं, तो आवाज़ भी पीछे ऑडियो भी कट के आ रहा है। तो हम ये करेंगे क्या, इस प्रीसेट को हम चेंज करेंगे पहले, उसके बाद देखते हैं आवाज़ कैसी आती है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये आहूजा का यह 400 वाट का मशीन है, तो बने रहेगा वीडियो के साथ। हम इसको प्रीसेट को हम चेंज कर लेते हैं। का ये 200 ओम्स का ये प्रीसेट, अब हम इसके अंदर इसको लगाएंगे। ये 200 ओम्स का प्रीसेट है, इसको हम अब इसके अंदर असेंबल करेंगे। हमने वो निकाल लिया, अब ये डालते हैं। तो हम अभी सोल्डरिंग आयरन की सहायता से ये जो 200 ओम्स का प्रीसेट लगा हुआ है उसको हम पहले बाहर निकालेंगे, फिर उसको इसकी जगह नया वाला डालेंगे अपने, क्योंकि 200 ओम्स का प्रीसेट है। इसके बाद होगा कि अपने ये वोल्टेज वगैरह बराबर आ जाए। तो मैं इसको पहले निकाल के डाल लेता हूँ। तो इसको अच्छे से फ्रेंड्स वापस सोल्डिंग कर देना है, ऐसा ना हो खूंटी वगैरह लूज हो जाए और आपको सावधानी से काटना, ऐसा ना हो कोई प्रिंट वगैरह भी ब्रेक हो जाए या प्रिंट टूट जाए, इसके बाद ये आपको दिक्कत आ सकती है। तो फ्रेंड्स, ये अपने पास 16 वोल्ट आ गए इधर, ये देख लीजिए आप उस साइड भी आ गए, दूसरी खूंटी पे भी जो अपने ये प्रीसेट लगाया था 200 ओम्स का, और अपने ये बेस के वोल्ट आ गए 0.50। हाँ, 0.50 आ गए साथ में, उस साइड ओके। तो ये बेस के बोलते हैं ओके। आवाज़ आप देख सकते हैं एकदम क्लियर आवाज़ आने लगी। अब बिल्कुल ये अटकने या फटने की आवाज़ नहीं आ रही है। तो आप देख सकते हैं नो कॉपीराइट सॉन्ग बज रहा है, बिल्कुल ऑडियो के लिए बजा रहे हैं ताकि आपको पता चले ऑडियो आ कैसा रहा है, इसके लिए नो कॉपीराइट सॉन्ग का यूज़ किया जा रहा है। ओके, तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगा अगर वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड्स मित्र उनके साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अपने जाते जाते वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि आगे भी आपको ऐसे वीडियो मिलते रहे।